ऑटोटेक में आपका स्वागत है। गाड़ी है SX4, मारुति SX4 2014 मॉडल है, डीजल वर्जन। और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। देखिए गाड़ी क्रैंक हो रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। लेकिन और इसमें एक प्रॉब्लम देखिए। अब देखिए सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक कर रही है। देखिए सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक हो रही है। देखिए और हम स्कैनर हुकअप कर दे, लॉन्च का स्कैनर है। देखिए इसका OBD पोर्ट यहाँ पर नीचे लगा हुआ रहता है। देखिए स्कैन करते हैं मारुति सुजुकी SX4। मारुति इंडिया में जाके स्कैन करते हैं। और देखिए जब भी ये गाड़ी में सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक करती है SX4 में, या तो उसका वायरिंग प्रॉब्लम होती है, एंटीना का प्रॉब्लम हो सकता है, या मेन रिले का प्रॉब्लम भी हो सकता है। देखिए स्कैन भी नहीं हो रही गाड़ी, स्कैन भी नहीं हो रही। स्कैन हो तो भी फॉल्ट कोड देख सकते हैं, लेकिन स्कैन ही नहीं हो रही गाड़ी। एक बार बाहर चलते हैं, इसका मेन रिले चेक करते हैं, वायरिंग ओके। और ये देखिए यहाँ पर इसका ECM है, बैटरी के बाजू। ये फ्यूज़ बॉक्स है, और ये जो कि ये वाला मेन फ्यूज़ बॉक्स है। यहाँ पर मेन रिले यहाँ पर रहती है। देखिए इसमें एक रिले और 2 फ्यूज़ लगे हुए हैं। मेन रिले है और एक 20 नंबर का फ्यूज़ डीजल का है, और नीचे इंजेक्टर ड्राइवर का है। देखिए 10 नंबर का ओके। देखिए पहले हम इसका रिले में सप्लाई चेक करेंगे। सप्लाई आती है नहीं, 2 में 12 वोल्ट आएंगे और एक में ग्राउंड ECM से आएंगे। देखिए हम टेस्टर से चेक करते हैं, जो कि हमारा देसी जुगाड़ है। देखिए ये ग्राउंड में लगाए हम। देखिए चेक करते हैं। देखिए 30 नंबर में करंट आ रहा है, और 87 में देखिए 2 में भी करंट आ रहा है। सप्लाई ओके है। और एक बार हम इस पे ग्राउंड चेक करते हैं। ग्राउंड चेक करेंगे तो देखिए प्लस में लगाएंगे। ग्राउंड अगर आएगा चाबी ऑन करने से, तो देखिए ग्राउंड पे आ रहा है। ये आ गए तो 3, इसका मतलब हमारा रिले ख़राब हो चुका है। रिले ख़राब है या फिर ECM में प्रॉब्लम है। देखिए तकरीबन तो रिले ख़राब होता है। देखिए हम ये रिले पुराना वाला रिले है, और एक हमारे पास दूसरा रिले है। रिले लगा के चेक करते हैं। देखिए ये दूसरा वाला रिले है। हम रिले लगा कर एक बार चेक करते हैं कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। देखिए रिले लगाएंगे अभी। एक बार अंदर चल के चेक करेंगे कि गाड़ी स्कैन हो रही है या नहीं ओके। देखिए अभी लाइट भी देखिए, लाइट स्टेबल होगी। लाइट अभी देखिए ब्लिंक नहीं हो रही। देखिए एक बार स्कैन करके देखते हैं। स्कैन करके चेक करेंगे, स्कैन हो रही है ना गाड़ी। देखिए स्कैन हो गई गाड़ी। और ये देखिए रेडर फैन, और ये पूरे हिस्ट्री में है। देखिए और ये P0685 ECM PCM पावर रिले कंट्रोल सर्किट। देखिए ये वाला मेन प्रॉब्लम था इसमें। मेन रिले इसका ख़राब हो चुका था। ठीक है, एक बार गाड़ी स्टार्ट करके देख लेंगे ओके। फॉल्ट कोड क्लियर हो गए। देखिए नो फॉल्ट कोड। एक बार गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे ओके।
गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है। देखिए कोई लाइट भी नहीं आ रही है।